السلام علیکم جی یہ احساس ایمرجنسی کیش میں کافی انٹرسٹ ہے سب کا تو میں نے سوچا کہ میں ایک سلائیڈ ڈیک جو ہے وہ ایکسپلین کر دوں تاکہ سب کلیئر ہو جائیں کہ بینیفیشریز کی سلیکشن کا کیا کرائیٹیریا ہے اور پیمنٹ کس طرح سے ہوگی تو ویری کوئکلی جو کیبنٹ نے جو اپروو کیا ہے احساس ایمرجنسی کیش کا پیکیج 12 ملین فیملیز ہیں 12,000 پر فیملی ہے ٹوٹل بجٹ اس کا 144 بلین ہے اور یہ ون ٹائم اسسٹنس ہے کرونا وائرس کی جو سچویشن ہے اس کی رسپانس میں اگر تو ڈیمانڈ اس کی زیادہ ہوگی تو پھر ہم کیبنٹ کو نیا پرپوزل لے کے آئیں گے سب سے پہلے میں یہ وضاحت کروں گی کہ بینیفیشریز جو ہیں احساس ایمرجنسی کیش کے وہ کون ہیں تو یہ بینیفیشریز تین کیٹیگریز میں فال کرتے ہیں سب سے پہلے تو ایگزسٹنگ کفالت بینیفیشریز ہیں یہ 4.5 ملین ہیں اور ان کو ابھی ہر ماہ 2000 روپے ملتا ہے تو ہم نے فیصلہ یہ کیا کہ اگلے چار ماہ کے لیے ان کو اضافی 1000 ملے گا اور چار مہینے کی جو ان کو یہ 3000 پر منتھ ان کو 12000 روپے کی ون ٹائم ٹرانش ملے گی کیٹیگری دو میں وہ لوگ ہیں جو ہمارے نیشنل سوشل اکنامک ڈیٹا بیس سے آئے ہیں مگر وہ ایک اوپر والے تھریش ہولڈ سے آئے ہیں یعنی کہ جو یہ لوگ ہیں یہ بالکل باٹم تھریش ہولڈ باٹم کیٹیگری میں ہیں یہ ان سے اوپر والی کیٹیگری میں ہیں مگر آئے نیشنل سوشل اکنامک ڈیٹا بیس سے جب انہوں نے ایس ایم ایس کیا تو ہم نے ویریفائی کیا کہ وہ واقعی ہمارے نیشنل سوشل اکنامک ڈیٹا بیس میں ہیں یہ 4 ملین ہیں اور کیٹیگری 3 میں وہ لوگ ہیں جو جن کی لسٹیں ڈسٹرکٹس کمپائل کر رہا ہے اور وہ ہم ایسٹیمیٹ کر رہے ہیں کہ 35 ملین ہوں گے تمام تینوں کیٹیگریز پہ ڈیٹا چیکس لگیں گے وہ کیسے لگیں گے میں اس کی ابھی وضاحت کروں گی یہ تینوں کیٹیگریز جو میں نے ابھی ڈسکرائب کی ہیں ان کی ہمارے جو پروونسز ہیں اور باقی ریجنز ہیں ان کی ان میں ڈسٹریبیوشن کیسے ہوگی اس کے لیے ہم ایک بہت ہی ٹرانسپیرنٹ فارمولا استعمال کر رہے ہیں جو نیولی آئیڈینٹیفائڈ سوشل اکنامک ڈیٹا بیس ہیں جو ڈسٹرکٹ کیٹیگری ہے وہ اس پہ 2017 کی جو سینسز میں جو ڈسٹریبیوشن آئی تھی وہی فارمولا ہم استعمال کریں گے اور بڑے ٹرانسپیرنٹلی اس کو ہم شیئر بھی کریں گے سب کے ساتھ اور جو ڈسٹرکٹ کیٹیگری میں جو کوٹے جو نکلے ہیں وہ ہم آلریڈی پروونسز سے اے جے کے سے جی بی سے آئی سی ٹی سے شیئر کر چکے ہیں پروونسز کو ہم نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر وہ اپنے اسائنڈ کیٹیگری سے زیادہ لوگوں کو ہیلپ کرنا چاہتے ہیں تو وہ ہمیں ان کے لیے ایکسٹرا پیسے دے دیں نمبر انڈیکیٹ کر لیں اور نمبر کے لحاظ سے پیسے دے دیں اور ہم جب اپنی پیمنٹ رن کریں گے تو ہم ان کے ایکسٹرا لوگوں کو بھی وہ دے دیں گے مگر جو بھی ہمیں اپنی لسٹ دے گا ہم اس پہ ڈیٹا انالیٹکس رن کریں گے اور وہ ڈیٹا انالیٹکس ویلتھ کی پراکسیز ہیں جن کا میں بعد میں ذکر کروں گی یہ تمام جو آئیڈینٹیفیکیشن ہو رہی ہے اس کا سٹارٹنگ پوائنٹ ایک ایس ایم ایس کیمپین ہے جو پرسوں سے شروع ہو گئی ہے جو ایس ایم ایس کیمپین ہے وہ 817 پہ ہم ایس ایم ایس ریسیو کر رہے ہیں اور ایک پریلیمنری ایلیجیبلٹی جو ہے اس پہ چیک ہوتی ہے کہ آپ انیلیجیبل ہیں ایلیجیبل ہیں یا آپ کو ہم نے ڈسٹرکٹ کی کیو میں ڈال دیا ہے ضلع انتظامیہ کی کیو میں ڈال دیا ہے ان چیزوں کا کیا مطلب ہے یہ کیسے ہم یہ کر رہے ہیں میں اس کی ابھی وضاحت سب سے پہلے تو جب ہمارے پاس ایس ایم ایس آتا ہے 8171 پہ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ ویلڈ سی این آئی سی ہے یا نہیں اگر اس میں کوئی نمبر مسنگ ہوگا تو اس کو میسج چلا جائے گا بصد معذرت یہ نمبر درست نہیں ہے پھر ہم ایک اور ڈیٹا فلٹر سے اس کو گزارتے ہیں کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے 8,20,000 جو تھے وہ ہم نے 8,20,000 جو لوگ تھے وہ ہم نے نکالے تھے اپنے ڈی آئی ایس پی ڈیٹا بیس سے یہ وہ ڈیٹا بیس پڑا ہوا ہے اس میں اگر کوئی غلط لوگ آ جاتے ہیں تو ان کو بھی میسج چلا جاتا ہے کہ جی آپ
इमरजेंसी प्रोग्राम के लिए अहल नहीं है। जो तीसरा डेटाबेस है वो गवर्नमेंट का डेटाबेस है। अगर कोई खुद गवर्नमेंट एम्प्लॉई है या उसके स्पाउस गवर्नमेंट एम्प्लॉई है तो उसको नोटिफिकेशन चली जाएगी कि आप अहल नहीं हैं। और अगर स्पाउस होगा यानी कि फीमेल गवर्नमेंट सर्वेंट का खाविंद या मेल गवर्नमेंट सर्वेंट की बीवी, तो उसको भी मैसेज जाएगा कि आप शिनाख्ती कार्ड नंबर एक्स वाई जेड का जौज सरकारी मुलाजिम होने की वजह से एहसास एमरजेंसी प्रोग्राम के अहल नहीं हैं। यहाँ मैं वजाहत करना चाहती हूँ कि हमारे पास गवर्नमेंट एम्प्लॉयज का जो पेरोल डेटा है वो फेडरल एंड प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स, रेलवे, पाकिस्तान पोस्ट और बिस्प का है। इसमें पाकिस्तान के ऑटोनमस इदारे नहीं हैं, यानी कि पीआईए, स्टील मेल, रेल, सुई गैस, ओजीडीसीएल, एफबीआर, उनके पेरोल्स मौजूद नहीं है, तो उनको डिस्ट्रिक्ट क्यू में ही फेंका जाएगा और वो आगे कैसे पकड़े जाएंगे वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी। इन तीन डेटा बेसिस के बाद ये हमारा नेशनल सोशियो इकोनॉमिक डेटाबेस में जाएगा, वो सीएनआईसी जो है। सबसे पहले 0 टू 16.7 के स्कोर में जो लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं, जो एग्जिस्टिंग कफालत बेनिफिशरीज हैं, उनको क्या बताया जाएगा, मैं जल्दी से बताती हूँ। अगर वो औरत जो कफालत बेनिफिशरी है तो उसको मैसेज जाएगा आप शिनाख्ती कार्ड नंबर एक्स वाई जेड इमरजेंसी प्रोग्राम की अहल हैं, रकम की हसूल के लिए एसएमएस का इंतजार करें। अगर उसका शौहर हमें मैसेज करेगा तो उसको बताया जाएगा कि आपकी बीवी अहल है, उसको मैसेज चला गया। अगर उनकी अनमैरिड बेटा या बेटी मैसेज करेंगे तो उनको बताया जाएगा कि आपकी वालदा, आपके खानदान में आपकी वालदा अहल है, उनको ऑथराइजेशन हो गई है पेमेंट कलेक्शन की। ये जो बकेट है हमारे लिए बहुत अहम है, क्योंकि अगर हम ये फैमिली यूनिट ना रखें तो एक फैमिली में छः छः लोग ये असिस्टेंस डिमांड करेंगे। अगर किसी की बेटी बेटे की शादी हो जाती है तो वो हमारे डेटाबेस में एक नई फैमिली बन जाती है, प्रोवाइडेड उन्होंने डेटाबेस में अपनी मैरिज को रजिस्टर किया हो, मतलब अपनी बीवी को रजिस्टर किया हो। अच्छा, अब आप ये नोट करेंगे कि ये तो 45 लाख लोग हो गए, एग्जिस्टिंग लोग हो गए जिनको एक्स्ट्रा पैसे मिल रहे हैं और यकमुश्त 12,000 मिल रहे हैं, मगर हमने उसके एक ऊपर पावर्टी बैंड भी ऑथराइजेशन के लिए सिलेक्ट किया हुआ है, यानी कि 16.7 to 26 point। और ये भी वो लोग हैं जो टेक्निकली डेफिनेशन के तहत पुअर हैं। जब एसएमएस वो लोग करते हैं तो वो भी पेमेंट के लिए ऑथराइज होते हैं, मगर यहाँ हमने फॉर्मूला इस तरह मेल फीमेल का इस तरह बदला है कि मेल को पहले ऑथराइजेशन होती है, और वो इसलिए होती है क्योंकि हमें मालूम है कि कोरोना वायरस क्राइसिस की वजह से जो दिहाड़ीदार मजदूर इफेक्ट हुए हैं वो शहरों में हैं, ट्रांसपोर्ट बंद है, शहरों में उनकी दिहाड़ियाँ नहीं हैं, तो हम उनकी औरतों को नहीं, अगर औरतें लकी मरवत में, मोहम्मद एजेंसी में, गांव में हैं, तो उनको असिस्टेंस, मैं ये नहीं कह रही कि इम्पोर्टेंट नहीं है, मगर वी हैव टू मेक अ चॉइस कि फैमिली में किसको देनी है, तो हमने मेल्स को प्रायोरिटी रखी है। मेल का दिहाड़ीदार का सीएनआईसी नंबर आया तो उसको कहा जाएगा आप, और अगर वो इस बैंड में है उसको कहा जाएगा आप शिनाख्ती कार्ड नंबर एमरजेंसी प्रोग्राम के लिए अहल है, रकम की नोटिफिकेशन का इंतजार करें। अगर लकी मरवत में उसकी बीवी रहती है, आदमी कराची में है, आदमी को नोटिफिकेशन आ गई है, लकी मरवत में उसकी बीवी को नोटिफिकेशन मिलेगी कि आपके शौहर को नोटिफिकेशन गई हुई है, और अगर उनके अनमैरिड बच्चे हों वो करें तो वो इसी तरह से ट्रीट होंगे। इस तरह हम ये मेक श्योर करेंगे कि एक फैमिली में से एक ही इंडिविजुअल असिस्टेंस ले, और इन सबको ये लाल रंग की जो नोटिफिकेशन है कि आपको, आप ऑथराइज्ड हैं, आपको हम पेमेंट की डिटेल्स जल्दी बता रहे हैं। अब मैं ये भी आपको बताती जाऊं कि इस कैटेगरी में बहुत सी बेवाएं और जो हैं उनको भी हमने केटर किया हुआ है, जो स्लाइटली 16.7 से हायर पीएमटी पे है। अच्छा, अब आगे चलते हैं। किसी का एसएमएस आया, वो ना इधर है, ना इधर है, ना इधर है, ना इधर है,
उसको SMS मिलेगा कि आप अपने जिलाई इंतजामिया से रब्ता करें। अब जिलाई इंतजामिया का जिनको परसों शाम से SMS जा रहे हैं, उनको आज एक फॉलो अप मैसेज जाएगा कि आपकी जांच पड़ताल हो गई है, आई बेग योर पार्डन, हो रही है, और उनको ये तकलीफ ना हो कि उनको डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जाना पड़े, क्योंकि वी रियलाइज कि लोगों को काफ़ी प्रॉब्लम हो रहा है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के पास पहुंचने के लिए। तो उनके लिए हमने एक वेब पोर्टल खोल दिया ehsaas.nadra.gov.pk ताकि वो खुद को रजिस्टर करा सकें। अब ये होगा कि जिन लोगों को SMS या वो SMS से रजिस्टर हैं या वो वेब से रजिस्टर हैं, उनकी लिस्ट हम प्रोविंसेस को भेजेंगे। प्रोविंसेस वो उन लिस्ट से कंबाइन करेंगी जो वो खुद बना रही हैं, और प्रोविंसेस को एक सिक्योर वेब पोर्टल प्रोवाइड कर दिया गया है ताकि वो अपनी डिस्ट्रिक्ट वाइड लिस्ट्स अपलोड करें यूजिंग देयर यूनिक लॉगिन क्रेडेंशियल्स। अब आगे क्या होगा? आगे फिर एक एनालिटिक्स का प्रोसेस चलेगा, क्योंकि खाली SMS वाले नहीं है जो फिल्टर्ड हैं, ये और भी लिस्टें डिस्ट्रिक्ट से आ रही हैं, तो हमें दोबारा से एनालिटिक्स चलाने हैं। सबसे पहले फिर इनवैलिड इन CNIC देखी जाएगी, उसको इनवैलिड CNIC का SMS जाएगा, फिर अगर वो जैसे कि पहले हमने किया था सैनिटी ब्लॉक्ड हैं, प्रोफाइलिंग ब्लॉक्ड हैं, गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं, हस्बैंड वाइफ जैसे पहले उनको SMS गए थे, इन एलिजिबिलिटी SMS जाएंगे, फिर 16.7 PMT वालों को भी, जैसे मैंने बताया था, औरत को, शौहर को, अनमैरिड बच्चों को पेमेंट नोटिफिकेशन जाएगी, फिर हायर एलिजिबिलिटी बैंड वालों को, पहले आदमी को, फिर उसकी बेगम को, फिर उसके बच्चों को, इन दैट प्रायोरिटी जो मैसेजेस हैं वो पेमेंट नोटिफिकेशन जाएंगी। उसके बाद जो हमारे कट ऑफ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से ऊपर होंगे उनको इनएलिजिबिलिटी का SMS जाएगा, और फिर ये तमाम क्यू हमारे वेल्थ प्रोफाइलिंग डेटा को हिट करेगी, जो बहुत ही अहम है, जो मैं इसकी वजाहत अभी करूंगी। तो अगर लेट्स से कोई कोई ऑफिशियल है, PIA का कोई ऑफिशियल है, FBR का ऑफिशियल है, और वो अभी तक इससे अबव है, तो वो यहाँ प्रोफाइलिंग में उसकी उसके नाम पे रजिस्टर्ड गाड़ी पकड़ी जाएगी, उसके आई डोंट मीन इन अ नेगेटिव वे, हमें पता चल जाएगा कि उनके नाम पे गाड़ी है, हमें पता चल जाएगा कि उनके नाम पे उन्होंने फॉरेन ट्रैवल किया हुआ। ये वेल्थ प्रोफाइलिंग जो है, यहाँ से वहाँ लोग आइडेंटिफाई होंगे, उनको इनएलिजिबिलिटी SMS जाएगी, और जो इन तमाम चीज़ों को पास करेंगे उनको पेमेंट नोटिफिकेशन जाएगी। तो ये एक मल्टीपल स्टेप का प्रोसेस है, SMS से शुरू हुआ, फिर डिस्ट्रिक्ट्स को लिस्ट पुश हुई, फिर उन्होंने ऐड की, फिर हमने दोबारा से वो चलाया। जो मैं वेल्थ प्रोफाइलिंग कह रही थी वो ये क्राइटेरिया हैं, ट्रैवल, मोटर व्हीकल रजिस्ट्रेशन, हाई PTCL बिल्स, एक्सेस ऑफ एग्जीक्यूटिव सेंटर्स, नादरा के एग्जीक्यूटिव सेंटर्स, एंड एम्प्लॉयज ऑफ द गवर्नमेंट, ये लोग एलिजिबल नहीं हैं फॉर टू रजिस्टर। अभी तक जो हम बात कर रहे हैं वो बेनिफिशरीज की आइडेंटिफिकेशन की, अब मैं जल्दी से आपको बताऊंगी कि इस सिस्टम में हम पेमेंट्स कैसे करेंगे। पेमेंट पे जाने से पहले बड़ी जल्दी मैं आपको बता दूं कि ये अभी 5 मिनट पहले ही मुझे डेटा रिसीव हुआ है, जो SMS में मैसिव इंटरेस्ट है, इतना इंटरेस्ट है कि हमारी तमाम सर्वर्स और तमाम चौक हो रहे हैं, इतना ज़्यादा इंटरेस्ट है, इतने ज़्यादा हमें SMS मौसूल हो रहे हैं। तो ये क्विक स्नैपशॉट ऑफ वेयर वी स्टैंड। पेमेंट पे मैं अब आती हूँ। पेमेंट जो होगी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन के बाद होगी,
18,065 से ज़्यादा पॉइंट्स ऑफ सेल होंगे जो शॉप्स होती हैं और दो पार्टनर बैंक हबीब बैंक और बैंक अल्फला। ये एहसास का डिजिटल पेमेंट सिस्टम है जो हमने एक बड़े लंबे प्रोक्योरमेंट प्रोसेस के बाद 2019 में दो पार्टनर बैंक्स को हम ऑन बोर्ड लाए थे, बैंक अल्फला और हबीब बैंक। इनकी ब्रांचेस, दोनों बैंकों की ब्रांचेस तमाम मुल्क में हैं और ये जो नक्शा आप देख रहे हैं ये येलो जो है ये सबसे कम नंबर इंडिकेट, ब्लू सबसे कम नंबर इंडिकेट करता है, फिर येलो, उसके बाद रेड और उसके बाद पिंक। ये एक रफ सा इंडिकेशन है कि ये जो पॉइंट्स ऑफ सेल्स हैं ये कहाँ कहाँ पे हैं और बैंक ब्रांचेस कहाँ कहाँ सर्व करेंगी। बेसिकली बैंक्स के कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं ब्रांचलेस बैंकिंग सिस्टम के साथ, उनकी अपनी ब्रांचलेस बैंकिंग सिस्टम्स होते हैं और ये जो पैसे निकालने की जो सिस्टम होता है ये छोटी छोटी दुकानों पे होता है। हबीब बैंक का जो सिस्टम है उसको कनेक्ट कहते हैं, उनके एटीएम से भी पैसे निकाले जा सकते हैं। पूरे मुल्क में 1800 उनके एटीएम्स हैं, बायोमेट्रिक एटीएम्स हैं। ये बहुत अहम बात है कि ये कोई आइडेंटिटी कार्ड के अंदराज के बाद पैसे नहीं दिए जाएंगे। जिसको एसएमएस जाएगा कि आप पेमेंट के अहल हैं, उस एसएमएस पे उनका आईडी कार्ड नंबर लिखा होगा और आईडी कार्ड नंबर के साथ फिंगरप्रिंट मैचिंग होगी। हमने जो भी बेनिफिशियरीज आइडेंटिफाई किए होंगे उनके सीएनआईसीज अपने पार्टनर बैंक्स को भेजे होंगे, तो हर दफा 12,000 रुपए निकलेंगे, वो औरत अंगूठा लगाएगी। हमारी बैक एंड इंटीग्रेशंस के साथ नादरा बैंक की जो हमारी इंटीग्रेशंस हैं, जो हमने एक साल लगा के ये सिस्टम बनाया है, वो उधर से अंगूठा उसका वेरीफाई करेगी, फिर उस औरत को पैसे मिलेंगे। हबीब बैंक का जैसे मैंने बताया ये नेटवर्क है बैंक अल्फला के साथ, तीन रिटेल पार्टनर्स इन्वॉल्व। अब मैं थोड़ा सा चैलेंजेस और डिपेंडेंसीज पे आती हूँ और मैं ये बताना चाहती हूँ कि ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा समाजी तहफ़ का पैकेज है। ये एक बड़ी मुश्किल इन्वायरमेंट में हो रहा है जहाँ पे एक कोरोना वायरस की वजह से बहुत से दिहाड़ीदार लोग बिल्कुल फाकों पे आए हुए हैं और जहाँ पे जो माशी सरगर्मियों के कम होने की वजह से बहुत से लोग गुर्बत की लकीर के नीचे धंसने का खतरा है। तो ऐसे तनाजुर में हमें, हमारी यही तरजीह है और प्राइम मिनिस्टर की भी यही इंस्ट्रक्शंस हैं कि हम जल्द से जल्द पैसे निकालें और लोगों के हाथों में पहुंचाएं। हमारी डिपेंडेंसीज क्या हैं जल्दी से बताती जाऊं। सूबाई हकूमतों को हमने कहा है कि ये जो छोटी छोटी इजी पैसा की दुकानें हैं उनकी, इजी पैसा टाइप की जो दुकानें हैं उनके अलावा आप पब्लिक बिल्डिंग्स हमें दें ताकि हम वहाँ पेमेंट साइट्स लगाएं। हमने प्रोविंशियल गवर्नमेंट से कहा है कि जहाँ जहाँ छोटी छोटी दुकानें हैं और बैंक्स हैं वहाँ आप सिक्योरिटी दें और क्यू मैनेजमेंट करें। अब रिटेलर्स को, दुकानों को अगर वहाँ लॉकडाउन है तो इजाज़त दें कि वो खुले रहें ताकि लोग अपने पैसे वहाँ ले सकें। हमारी इस्तदा है डिस्ट्रिक्ट से, प्रोविंसेस से कि जो कैटेगरी 3 वाली लिस्ट हैं जो डिस्ट्रिक्ट ने कंपाइल करनी है उसमें लोगों की ज़रूरत को ज़्यादा से ज़्यादा मलहूज रखें कि गलत लोग ना आएँ। हालांकि हम बहुत डेटा चेक्स करेंगे फिर भी मुझे उनसे रिक्वेस्ट है कि वो भी अपने एंड पे ख्याल रखें। प्रोविंशियल डिस्कॉर्डेंस इन स्कीम्स पेमेंट्स विल क्रिएट प्रॉब्लम फॉर अस, ये मैंने ख़ास तौर पर लिखा है और हमने तमाम प्रोविंसेस को कहा है कि अगर आपने कोई 4,000 का पैकेज देना है, कोई 3,000 का पैकेज देना है तो आप अलहदा से ना चलाएं, क्योंकि जो दुकानदार होता है वो फिर मासूम बेचारे लोगों को ये कहता है कि जी आपके तो 3,000 आए हैं, 12,000 नहीं आए। डुप्लीकेशन ना करें, हमारे साथ पार्टनरशिप करें ताकि एक ही पेमेंट सिस्टम यूज हो, एक ही मैसेजिंग हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैसेजिंग हम जब पेमेंट चलाएंगे तो मैसिव मैसेजिंग करेंगे टीवी पे, रेडियो पे, अनाउंसमेंट्स में, मास्क अनाउंसमेंट्स पे कि 12,000 आ रहे हैं,
सबके जिनके पास एसएमएस मैसेजेस सबके लिए आ रहे हैं, तो आपकी फील्ड में मेरी हमारी रिक्वेस्ट भी होगी कि इस चीज को इंश्योर करें कि तमाम रिटेलर्स 12,000 ही दें। पार्टनर बैंक एचबीएल और अल्फला से हमारी रिक्वेस्ट है कि सारे पॉइंट ऑफ सेल्स खुले रखें, और जो सैनिटेशन रिक्वायरमेंट्स हैं, क्योंकि हमने बड़ी स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं कि बायोमेट्रिक मशीन पे उंगली लगाने से पहले अल्कोहल स्वाब होगा, उसके बाद अल्कोहल स्वाब होगा, औरत हाथ धोएगी पहले बाद में, और सैनिटाइजर अवेलेबल होंगे, उसकी स्ट्रिक्टली हम कड़ी निगरानी करेंगे। और स्टेट बैंक ने हमारा इसके इस पूरे सिस्टम में बहुत तावुन किया है, हमारा उससे उनसे ये अब रिक्वेस्ट है कि जो क्योंकि कैश बहुत चाहिए होगा अगले हफ्ते से, कि लिक्विडिटी बैंक्स को प्रोवाइड करें और नए करेंसी नोट दें ताकि वो उनमें कोरोना वायरस कंटेमिनेशन का कोई डर ना हो। तो मैं आपको पूरा यकीन दिलाती हूँ कि हम शफाफियत और ट्रांसपेरेंसी और रूल बेस्ड क्राइटेरिया को पूरी तरह से हमने फोकस किया हुआ है। ये इंतहाई ज़रूरी है कि ये जो कैश की डिस्ट्रीब्यूशन है हकदार लोगों को, ये रूल बेस्ड मैनर पे हो, और जो सबसे नीचे हैं सबसे पहले उनकी हम मदद करें। एक कंप्लेंट्स का भी जब पेमेंट चलेगी तो कंप्लेंट्स का भी नंबर होगा, अपील्स का भी प्रोसेस होगा, उसके पे मैं बाद में आपको आगाह करूंगी। मैं ये वीडियो इसलिए रिलीज कर रही हूँ कि बहुत से कोलीग्स मुझे कॉल कर रहे हैं और इतनी रिक्वेस्ट्स हैं फॉर क्वेश्चंस, फॉर क्लैरिफिकेशंस, कि मैं वाकई रिस्पॉन्ड नहीं कर सक रही। मैं और मेरे कोलीग्स लिटरली 24/7 काम कर रहे हैं ताकि ये चीज़ डिप्लॉय हो जल्दी हो। तो मैंने कहा कि आपको कम से कम मैं एक एक्सप्लेनेटरी वीडियो भेज दूं ताकि आपको पता हो कि क्या हो रहा है, और इंशाल्लाह मैं अगर कल कोई नई इन्फॉर्मेशन हुई तो आई विल कम एंड गिव यू मोर इन्फॉर्मेशन। थैंक यू वेरी मच, और हमारे लिए दुआ करें कि पाकिस्तान के वो तमाम मजबूर लोग जो इस वक्त इंतहाई मजबूरी की हालत में कोरोना वायरस की सिचुएशन की वजह से हैं, अल्लाह मियां हमें तौफीक दे कि हम सब मिल के उनकी इस वक्त खिदमत कर सकें। हुकूमत पाकिस्तान की ये पूरी नीयत है कि ये काम दयानत से हो और हकदारों को उनका हक मिले। बहुत शुक्रिया।